और मैं गाइस बोला था, आपको याद होगा जब मैं ये गिटार खरीद रहा था एबीएस का, और आज मैं खरीदा हूँ प्रोसेसर 1 साल के बाद। गिटार के 1 साल के बाद मैंने आज प्रोसेसर खरीदा है। खाली तो नहीं डालेगा, बहुत बड़ा नेगेटिव है, बहुत बड़ा नेगेटिव है। अरे नहीं भैया, बोले थे कि तुम जूम वाला एडिटर रखेगा तो ये वाला फिर तो तुम का रहेगा तो लाइन से कॉल होगा। अरे नेगेटिव हां ना यार, आउटपुट का एडिटर है। वाह, लाइन से स्पॉट को कितने पैसे इन्वेस्ट कर दिए यार, क्या होगा मेरा। ओह माय गॉड, क्या बात है, क्या बात है। ऑनर लीजिए, अरे लीजिए, पकड़िए ना। केवल मिला है, मिला है। मन कर लिया बात, ये सब मैं खुद घर में कर लेंगे।